देखो मालिक, जैसा काम बोला था वैसा किया है मैंने। देखो छाला भी पड़ गए हाथ में। पार्ले जी का पैकेट चाहिए मुझे। पार्ले जी का पैकेट ही मिलेगा भाई तेरे को, पार्ले जी नहीं। हैं? क्यों? गाइस, पहले तो इन्होंने मेरे को पास बुलाया आ आ आ टू करके, उसके बाद इन्होंने मेरे को पार्ले जी खिलाया, और उसके बाद गाइस गधा बना दिया इन्होंने, और ऊपर से कह रहे हैं कि तेरे को पार्ले जी का कर्ज निभाना पड़ेगा। मन तो कर रहा है इनको डांट काट लूं। मालिक, वहां तक पिचकारी मारी थी मैंने, वो दीवार तक। आपने वीडियो बनाने में थोड़ा सा लेट कर दिया। हे भगवान, पर तू ये सब कर क्यों रहा है? मेरे को आजादी चाहिए। यार, वो मेरे को प्यार करती होगी कि नहीं करती होगी? मेरे दोस्त तो कहते हैं कि देखती रहती है मेरे को, तो इसका मतलब प्यार तो करती होगी।